Hello, my dear student. Welcome to the subject name is Business Environment, and today we are going to start new topic of Unit 3, that is the Industries Development and Regulation Act 1951. So before starting the topic, I would like to tell you, in the previous session we have discussed about the MRTP and Competition Act. Here I have mentioned the difference between two. This is the MRTP Act and this I have mentioned Competition Act. So go through this and write it down, the differences part two, because this is also an important part. तो यहाँ पर आप यू कैन सी 11 पॉइंट. नाउ स्टार्ट विद द टुडे टॉपिक, दैट इज अ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट 1951. और ये हेयर आई मेंशन द रेफरेंसेस पार्ट. नाउ इंट्रोडक्शन, स्टार्ट विद द इंट्रोडक्शन पार्ट. एज यू नो दैट इंडस्ट्री डेवलपमेंट रेगुलेशन एंड डेवलपमेंट इटसेल्फ सेज दैट इट्स बेसिकली एक्ट विच इज रिलेटेड टू द डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन ऑफ द इंडस्ट्रीज. एंड इट्स बेसिकली एक्ट and which came into the force from 8th May 1952. And this act basically under the notification of the central government India and published in the Gazette of India. The act extended to whole of India, including the state of Jammu Kashmir, with view to being under central and regulation of the number of important industries and the activities which affect the countries as whole and the development of which must be governed by the economic factor of all the Indian importance. Or we can say that it's basically a act which has a 32 section which explained under the 4th chapter and has 3 schedule. Main question that arise, that what is the main objective of this particular act is basically this act is to give the concrete shape to the industrial policy. The government of India enacted the Industrial Policy Act, Industrial Development and Regulation Act 1951, which laid down the precise manner in which the industries, particularly those in the private sector, were to be regulated. तो private sector industries को किस तरह से regulate और develop करना है, किनको licensing करना है, उनकी growth करनी है in for the economic development of a country. इससे related जितने भी provision है वो सब इस act में explain किए गए. तो start with the objective of the act. The main objective जो है इस act का वो है कि to implement the industrial policy. तो you can say that यहाँ पर सबसे important ये है कि the act provide the necessary means to the central government in order to implement the industrial policy. तो इस act के through industrial policy का implementation easily हो सकता है. That is the main objective of this act. Now second is regulate and the development of the important industries. तो जितनी भी important industries है जो central government ने बताई हुई है first schedule में attached इस act में, इन सब industries का regulation and development करना second objective is. Third is the planning and future development of the new undertaking. A system of licensing and use under this act and to regulate the planning and future development of new undertaking on the ground and balance lines may be deemed under the central government or may be deemed under the this act. So basically jo bhi new undertaking hai jinka license hota hai unki future planning aur unka प्लानिंग और डेवलपमेंट से रिलेटेड जितने भी स्टेप्स है वो इस पर्टिकुलर में ऑब्जेक्टिव बन जाते हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर. जो न्यू इकोनॉमिक इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई न्यू दैट न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म 1991 एलपीजी जिसे कहा जाता है, विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, इट केम इन टू द पिक्चर एग्जिस्टेंट इन 24 जुलाई 1991. दिस बेसिकली जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी है इज बेसिकली इज बींग इम्प्लीमेंटेड थ्रू दिस एक्ट. ये एक्ट जो एक्ट है 1991 का इम्प्लीमेंटेशन भी इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर ही हुआ है. नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट अराइजेस, व्हाट इज द मेन ऑब्जेक्टिव एंड स्कोप एंड फीचर ऑफ द आईडीआरए. तो जब हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट रेगुलेटरी एक्ट की, अगर हम बात करते हैं 1951, तो इसका मेन प्रोविजन, इसका मेन फीचर्स क्या है, इस एक्ट के अंदर ओवरव्यू क्या है. तो दिस एक्ट इज बेसिकली प्रोवाइडेड फॉर द डेवलपमेंट रेगुलेशन एंड कंट्रोल ऑफ द इंडस्ट्रीज. तो कौन सी इंडस्ट्रीज, सर्टेन इंडस्ट्रीज विच स्पेसिफाइड इन द फर्स्ट शेड्यूल ऑल्सो नोन एज शेड्यूल इंडस्ट्रीज. वो सब इंडस्ट्रीज जो इंडस्ट्रीज इस एक्ट के शेड्यूल वन में एक्सप्लेन है, उन सब इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट रेगुलेशन एंड कंट्रोल ये एक्ट बताता है. तो डेवलपमेंट में बेसिकली इस एक्ट में सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल बनी है, डेवलपमेंट काउंसिल बनी है. रेगुलेशन में रजिस्ट्रेशन एंड लाइसेंसिंग की प्रोसीजर एक्सप्लेन किए हुए हैं अंडर दिस एक्ट एंड द कंट्रोलिंग मेजर आल्सो एक्सप्लेन अंडर दिस एक्ट. तो वन बाय वन करके वी विल स्टार्ट विद द डेवलपमेंट. तो एडवर्ड दो, उससे पहले शेड्यूल इंडस्ट्रीज क्या है, जो इंडस्ट्रीज फर्स्ट शेड्यूल
एक्ट में फर्स्ट शेड्यूल में एक्सप्लेन की है, बेसिकली 38 इंडस्ट्रीज है जिनको एक्सप्लेन किया हुआ है इस एक्ट के शेड्यूल वन में। वो सब इंडस्ट्रीज में ही हम डेवलपमेंट, रेगुलेशन और कंट्रोल की बात कर रहे हैं। ये एक्ट बेसिकली इसी इंडस्ट्री, शेड्यूल इंडस्ट्रीज के लिए ही बना हुआ है। अब यहाँ बात आती है सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल। ये काउंसिल वो काउंसिल है जो बेसिकली उसका, इस काउंसिल का वर्क ही है एज ए एडवाइजरी काउंसिल। ये एडवाइजरी क्या करती है, ये बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट को जो भी इंपॉर्टेंट कंसर्न और इशू होते हैं रिलेटेड टू द डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन ऑफ द शेड्यूल इंडस्ट्री, ऑल द एडवाइजेस इज बेसिकली गिवन बाय दिस एडवाइजरी काउंसिल। और इसमें बेसिकली कितने मेंबर्स हो सकते हैं, मैक्सिमम 13 मेंबर। 13 मेंबर कहाँ से डिसाइडेड होंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि कौन सा बेस्ट है पर्सन इस मेंबर बनने के लिए, एज वेल एज कोई भी पर्सन हो सकता है जो इंडस्ट्री अंडरटेकिंग का पार्ट हो, कंज्यूमर हो सकता है, कोई भी प्राइमरी प्रोड्यूसर हो सकता है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए ओपिनियन में सबसे राइट पर्सन हो एडवाइजरी काउंसिल बनने का। तो ये सब पर्सन होते हैं जो कि इसके मेंबर बनते हैं। दिस इज ऑल अबाउट द सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल विच इज फॉर्म्ड अंडर द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट रेगुलेटरी एक्ट 1951 में जो बनाया गया है उसमें। नाउ सेकंड इस डेवलपमेंट काउंसिल बनाया गया इंडस्ट्रीज के लिए। डेवलपमेंट काउंसिल बहुत सारे होते हैं डिपेंड ऑन द इंडस्ट्रीज। तो ये डेवलपमेंट काउंसिल क्या करते हैं, इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट से रिलेटेड फंक्शंस करते हैं, लाइक वो कमांड करते हैं इंडस्ट्रीज के प्रोडक्शन से रिलेटेड एंड ऑल्सो कोऑर्डिनेट प्रोडक्शन प्रोग्राम ऑफ द इंडस्ट्रीज। दे रिव्यू द प्रोग्रेस ऑफ द इंडस्ट्री फ्रॉम टाइम टू टाइम एंड ऑल्सो डू द सम प्रमोटिंग अरेंजमेंट फॉर बेटर मार्केटिंग एंड हेल्पिंग इन डिविजन ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सेल्स ऑफ द प्रोड्यूस ऑफ द इंडस्ट्रीज विच वुड बी सर्टिफिकेटेड टू द कंज्यूमर। तो पर्टिकुलरली मार्केटिंग एक्टिविटी में, इंडस्ट्रीज की मार्केटिंग एक्टिविटी में हेल्प करते हैं। नाउ द थर्ड इज प्रमोटिंग स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ द प्रोडक्ट। तो स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ द प्रोडक्ट में प्रमोट करने में हेल्प करते हैं। ऑल्सो सजेस्टिंग सम नॉर्म फॉर एफिशिएंसी, हाउ टू रिड्यूस वेस्टेज, हाउ टू ऑप्टिमाइज द प्रोडक्शन एंड हाउ टू इम्प्रूव द क्वालिटी एंड रिड्यूस द कॉस्ट। द ऑल काइंड ऑफ सजेशन इज बेसिकली गिवन बाय दिस डेवलपमेंट काउंसिल टू द इंडस्ट्रीज। तो इससे क्या होता है, इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट होता है। तो इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज होती है ये बेसिकली डेवलपमेंट काउंसिल परफॉर्म करता है, और एडवाइजरी कौन करता है, सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल परफॉर्म करता है। नाउ द इस पर्टिकुलर एक्ट में, आईडीआरए एक्ट में 1951 में कुछ रेगुलेशन और प्रिवेंटेड प्रोविजन दिए हुए हैं एंड दिस प्रोविजन बेसिकली यू कैन से रजिस्ट्रेशन और लाइसेंसिंग से रिलेटेड है। अब जब भी हम बात करते हैं प्रोविजन रिलेटेड टू रजिस्ट्रेशन, तो आपको पहले ये पता होना चाहिए, मस्ट बी अवेयर अबाउट द इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग क्या होता है। वो सब इंडस्ट्रीज जो इंडस्ट्री शेड्यूल इंडस्ट्रीज में आती हैं, एज वेल एज सेटिस्फाई द फैक्ट्री डेफिनेशन। वो सब इंडस्ट्रीज जो शेड्यूल इंडस्ट्रीज में मेंशन है, मीन जिन जो शेड्यूल इंडस्ट्रीज की कैटेगरी में आती है, शेड्यूल इंडस्ट्रीज मीन जो कि फर्स्ट शेड्यूल ऑफ द एक्ट, कौन सा एक्ट, IDRA एक्ट में जो फर्स्ट शेड्यूल में जो 38 इंडस्ट्री उसमें अगर आती है और फैक्ट्री की डेफिनेशन को सेटिस्फाई करती है, ऐसी इंडस्ट्री को एग्जिस्टिंग अंडरटेकिंग इंडस्ट्रीज बोलेंगे। और इसमें आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है माय डियर स्टूडेंट कि एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज का ही रजिस्ट्रेशन होता है, मीन्स ऐसी इंडस्ट्रीज जो कि इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग इंडस्ट्रीज है और जो एक्ट के फॉर्मेशन के टाइम पर, उसके कमेंसमेंट में एंड एट द टाइम ऑफ अमेंडमेंट ऑफ द एक्ट के टाइम पर वो इंडस्ट्री अगर एग्जिस्ट कर रही थी, तो ऐसी इंडस्ट्री का ही रजिस्ट्रेशन होगा और ऐसी इंडस्ट्रीज को एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग कहा जाएगा। तो ये एक डेफिनेशन है जो मैंने यहाँ मेंशन की है। तो यहाँ पर कुछ मैंने चार्ट के थ्रू मैं आपको बताने की कोशिश की कि इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग क्या होता है। तो आई एम गोइंग टू नो इट मीन्स द इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग पर्टेनिंग टू एनी इंडस्ट्री स्पेसिफाइड इन द फर्स्ट शेड्यूल एज ओरिजिनली इनएक्टेड एंड इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग विच इन एग्जिस्टेंट ऑन द कमेंसमेंट ऑफ द इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट एक्ट 1951 8 मई 1952 और फॉर द एस्टेब्लिशमेंट विच इफेक्टिव स्टेप हैज बीन टेकन बिफोर द कमिशमेंट। तो कोई भी इंडस्ट्री जिस जो कि जब एक्ट बना था 1951 में उस समय एग्जिस्टेंस में थी, और या तो उसने कुछ ऐसे इफेक्टिव मेजर ले चुके थे जो कि शेड्यूल इंडस्ट्रीज की कैटेगरी में आते हैं, तो ऐसे इंडस्ट्रीज को एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज बोलेंगे। तो व्हाट अबाउट द इंडस्ट्रीज विच कम व्हेन द अमेंडमेंट ऑफ द एक्ट हुआ। तो इन केस ऑफ इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग पर्टेनिंग टू एनी इंडस्ट्री एडेड टू द फर्स्ट शेड्यूल बाय एनी अमेंडमेंट देयरफॉर एंड इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग विच इज एग्जिस्टेंट ऑन द कमिंग इनटू फोर्स ऑफ सच अमेंडमेंट or for the establishment of which effective measure had been taken before coming into the force of such amendment. So basically, jab इस एक्ट का, IDRA एक्ट का जो अमेंडमेंट हुआ, चेंजेस हुए, उस वक्त भी अगर कोई इंडस्ट्री पहले से उसमें एड हुई,
सपोज कर कुछ ऐड हुआ कि एक पर्टिकुलर इस शेड्यूल इंडस्ट्री में कुछ डेफिनेशन में चेंजेस आए और अमेंडमेंट के दौरान कुछ इंडस्ट्री उस कैटेगरी में आ जाती हैं, तो ऐसी इंडस्ट्रीज को भी हम एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग कहेंगे। और या उस इंडस्ट्री ने कुछ ऐसे स्टेप लिए हो ड्यूरिंग द एट द टाइम ऑफ कमेंसमेंट और अमेंडमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर जो कि पर्टिकुलर शेड्यूल इंडस्ट्री की कैटेगरी में आते हैं। तो ओवर एंड ऑल वी कैन से द एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री है जो फैक्ट्री और शेड्यूल इंडस्ट्रीज की डेफिनेशन को फुलफिल करती हो, वो इंडस्ट्रीज क्या करेंगे, एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री। तो ऐसी इंडस्ट्री जो पहले से एक्ट के दौरान या एक्ट के टाइम पर अवेलेबल थी, ऐसी इंडस्ट्रीज को जो एग्जिस्ट करती थी, उनका एग्जिस्टेंस था, ऐसी इंडस्ट्रीज को हम एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग कहेंगे और ऐसी इंडस्ट्रीज का ही रजिस्ट्रेशन होगा। तो यहाँ पर इस एक्ट में ये बेसिकली ये कहा गया है सेक्शन 10 में कि जो भी इंडस्ट्री जो भी ओनर ऑफ एनी इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग मीन्स एंटरप्राइज जो कि अदर देन द सेंट्रल गवर्नमेंट शेल अंडरटेकिंग रजिस्ट्रेशन, तो उनको अपना अपनी इंडस्ट्रीज का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। ऐसी इंडस्ट्री जो इंडस्ट्री बेसिकली क्या है बच्चों, जो इंडस्ट्री बेसिकली रजिस्टर्ड है और ऐसी इंडस्ट्रीज को रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा अंडर द सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और इनका रजिस्ट्रेशन होगा इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर। तो इस सब इंडस्ट्री का जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो इनका रजिस्ट्रेशन कराना बहुत जरूरी है। तो ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इसलिए ताकि गवर्नमेंट जो है उनको वो इन पर्टिकुलर रजिस्टर्ड इंडस्ट्रीज का रेगुलेशन एंड डेवलपमेंट पे काम कर सके और ये इंडस्ट्री जब रजिस्टर्ड हो जाएगी दे कम अंडर द शेड्यूल इंडस्ट्री। इसीलिए रजिस्ट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज का। जो भी जब भी ये एक्ट बना था उस वक्त पे जो भी इंडस्ट्रीज एग्जिस्ट कर रही थी या उन्होंने कुछ इफेक्टिव स्टेप लिए थे शेड्यूल वन इंडस्ट्रीज से रिलेटेड, ऐसी इंडस्ट्रीज को हम बोलेंगे और इनको रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी होता है। नाउ टॉकिंग अबाउट द रजिस्ट्रेशन एबॉलिशमेंट, क्या रजिस्ट्रेशन अभी भी एग्जिस्ट करता है? तो एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ द न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 एग्जिस्टिंग स्कीम फॉर द रजिस्ट्रेशन हैज बीन अबॉलिश, ये रजिस्ट्रेशन स्कीम हटा दी गई है। तो 1951 पर या रजिस्ट्रेशन 51 से पहले जो भी इंडस्ट्रीज थी उनको अब रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है, तो ये रजिस्ट्रेशन वाला स्टेप हट चुका है। Now talking about the licensing, तो licensing किन industries का होता है? License is basically required for the establishment of new undertaking, कोई भी ऐसी undertaking means enterprise या business, कोई भी ऐसा नया business जो कि नया business है, जो नया article बना रहा है या वो कोई substantial अपना expansion कर रहा है, कोई भी ऐसी industry जो अपना expansion कर रही है या अब location को change कर रही है या अपने business को carry कर रही है, तो इन सब activity के लिए कोई भी new kind of activity के लिए किसी भी बिजनेस को अपना लाइसेंसिंग कराना पड़ता है ना कि रजिस्ट्रेशन। तो रजिस्ट्रेशन किसको कराना पड़ता है? जो इंडस्ट्री एक्ट के टाइम पर या एक्ट के अमेंडमेंट के टाइम पर एग्जिस्ट कर रही है उसकी कैटेगरी में आती है उन्हीं को रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। मीन्स एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज अपना रजिस्ट्रेशन करवाती है मगर जो न्यू इंडस्ट्रीज होती है उन्हें अपना लाइसेंसिंग कराना पड़ता है। मीन्स अगर आप न्यू इंडस्ट्रीज की कैटेगरी में आते हैं तो आप अपना लाइसेंसिंग कराएंगे, मगर आप ऐसे टाइम पर आपकी बिजनेस स्टैब्लिश थी 1951 से पहले या आपने कोई ऐसे स्टेप ले चुके थे जो एक शेड्यूल इंडस्ट्रीज में आते हैं तो आप एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज में आएंगे और आप ऐसे वक्त पे आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे अपनी इंडस्ट्री का ना कि लाइसेंसिंग कराएंगे। तो ये है, तो कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स यहाँ पर है। क्या रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो सकता है, रिवोकेशन हो सकता है? यस, हो सकता है। अगर रजिस्ट्रेशन के दौरान ऐसा पता चले गवर्नमेंट को कि इंडस्ट्रीज ने रजिस्ट्रेशन करते हुए कुछ मिस रिप्रेजेंटेशन, कुछ फॉल्स स्टेटमेंट दी है, उन्होंने अपना आपको जानबूझ के दिखाया है कि हम वो पुराने टाइम पे एग्जिस्ट कर रही थी, वो बल्कि एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, वो शेड्यूल वन की डेफिनेशन को और इंडस्ट्रीज और फैक्ट्री की डेफिनेशन को सेटिस्फाई नहीं करती है, तो ऐसे में ऐसे इंडस्ट्रीज का रिवोकेशन हो जाती है, मीन उसका कैंसिल हो जाता है रजिस्ट्रेशन, लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन। नाउ टॉकिंग अबाउट द कंट्रोलिंग पार्ट, IDRA में कंट्रोलिंग इंडस्ट्रीज का कंट्रोलिंग से रिलेटेड क्यूरेटिव प्रोविजन बताए हुए हैं। तो क्यूरेटिव प्रोविजन इन्वेस्टिगेशन taking over the management and control of supply, price and distribution, certain commodities related उन्हें controlling measures बताए हुए हैं इस particular act में। तो what are these measures? तो अगर हम measures की बात करें तो यहाँ पर basically जो measures है you can say that जो control over the management, अगर government, central government को लगता है कि section 18A में बताया हुआ है कि any person or the any industries have failed to comply the direction issued under the section 16, इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट में जितने भी प्रोविजन बताए हुए हैं, जितनी भी डायरेक्शंस बताई है, अगर इंडस्ट्रीज और बिजनेस उसको फुलफिल नहीं करता है तो गवर्नमेंट उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में टेक ओवर कर लेगी। और ये टेक ओवर जो होता है बेसिकली 5 years का होता है और इट कैन बी एक्सटेंडेड अप टू 12 years, तो मैक्सिमम 12 years से होती है। क्या कुछ प्रोविजन
कंट्रोलिंग रिलेटेड टू द पावर एंड सप्लाई और प्राइस रिलेटेड बताई हुई. यस, यहाँ पर बेसिकली गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट हैज अ पावर, एम्पावर टू एम्पावर द गवर्नमेंट टू प्रिस्क्राइब प्राइस. तो गवर्नमेंट के पास ये पावर होती है कि गवर्नमेंट को लगता है कि प्राइस को कंट्रोल करना है या कंट्रोलिंग मेजर्स करने या कंट्रोलिंग सप्लाई करना है, तो गवर्नमेंट यहाँ पर उसको बहुत बड़ी अथॉरिटी मिल जाती है अंडर दिस एक्ट. गवर्नमेंट को ये अथॉरिटी मिल जाती है कि वो उस पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज के पर्टिकुलर गुड्स के प्राइस को प्रिस्क्राइब कर सकती है, मेथड को प्रिस्क्राइब कर सकती है, वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन को डिस्क्राइब कर सकती है. तो ये सब मेजर्स जो है बेसिकली कहाँ बताए हुए हैं, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट रेगुलेटरी एक्ट में बताए हैं, ताकि इंडस्ट्रीज को डेवलप कर सके, रेगुलेट कर सके. और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर ये पेनल्टीज, मीन्स यहाँ पर पनिशमेंट का भी प्रोविजन है. अगर कोई भी इंडस्ट्री जो है वो प्रोविजन इस एक्ट में जितने भी प्रोविजन बताए गए उनके प्रोविजन को फुलफिल नहीं करती है, तो दे इम्प्रिजमेंट अप टू 6 मंथ एंड फाइन अप टू 5,000 बोथ. तो ये इनको होगा. तो दिस इज फॉर ऑल टुडे. नाउ थैंक यू माय डियर स्टूडेंट.